मुझे पता है तुम लोगों को मेरी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही होगी बिकॉज मुझे सर्दी या जुकाम हो रखा है। तो आपको 2 ऐसे फैक्ट बताऊंगा जिसे सुन के तुम हैरान हो जाओगे, वो भी सर्दी या जुकाम से रिलेटेड ही है। तो फैक्ट नंबर 1, तुम्हें पता होना चाहिए कि जो तुम्हारी आँखें होती है उससे भी तुम सर्दी जुकाम के शिकार बन सकते हो। फैक्ट नंबर 2, क्या तुम्हें पता है सर्दी जुकाम के वायरस हमें बीमार नहीं कर सकते। फैक्ट नंबर 3, साल में एक बार सर्दी आना जरूरी है वरना ये हार्मफुल भी हो सकता है। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर मोर अमेजिंग फैक्ट।